बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आने वाले मज़ीद 48 से 72 घंटों के दौरान भी मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बादल छाए रहने और गरज चमक तेज़ हवाओं आंधियों के साथ मज़ीद तूफ़ानी बारिशों और बाज़ इलाकों में शदीद ओले पड़ने के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए बराए मेहरबानी वर्ज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। बहुत शुक्रिया। ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक आने वाले मज़ीद 48 से 72 घंटों के दौरान भी जुमा 31 मार्च और यकम 2, 3, 4 अप्रैल तक मुल्क के ज़्यादातर बालाई वस्ती और मगरबी इलाकों में भी बादल छाए रहने और कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, पेशावर समेत सुबह खैबर पख्तूनख्वा के ज़्यादातर इलाकों में और लाहौर, मरी, रावलपिंडी, इस्लामाबाद, खिता पठवार, अटक, झेलम, चकवाल, नारोवाल, सियालकोट, गुजरांवाला गुजरात, मंडी बहाउद्दीन, हफ्साबाद, मियांवाली, सरगोदा, फैसलाबाद, छंग, चनियोट, साहिवाल, मुल्तान, डेरा गाजी खान और बहावलपुर डिवीजन समेत सुबह पंजाब के ज़्यादातर बालाई वस्ती और जनूबी इलाकों में भी और कोयटा, सिब्बी, कोहलू, जोब, बारखंड, डेरा बुगटी समेत शुमाली बलूचिस्तान में भी वक्फे से गरज चमक तेज हवाओं और आंधियों के साथ मजीद तूफ़ानी बारिशों और बाज़ इलाकों में शदीद ओले पड़ने की तवक्को। मुख्तलिफ इलाकों में बारिश की कुल मिकदार 50 से 100 और 100 मिलीमीटर से भी ज़्यादा होने की तवक्को, इसलिए शहरी और किसान खबरदार रहें। जबकि आने वाले 24 घंटों के दौरान कराची, हैदराबाद, सखर, लाड़काना, जैकबाबाद, सांगड़, थरपारकर, बदेन, ठट्ठा, मीरपुर खास डिवीजन समेत सुबह सिंध के कुछ इलाकों में भी गरज चमक तेज हवाओं और आंधी के साथ मजीद बारिश और ज़ालाबारी का इम्कान है।